अलहमदिल्लाबी वसलात रसूल करीम वाहली सदरी वसिलसानी अफका रहमान्यारिम जमात हिजबुलहक की जानब से आपका अब्दुल अब्दुलसुबहान नक्शबंदी हाजिर खिदमत है आज आपकी खिदमत में बहुत ही आसान तरीका लेकर हाज़िर हुआ हूँ इस इल्म को सीख कर आप खुद मालूम कर सकते हैं कि चोर मर्द है या औरत चोर की उम्र क्या है चोर घर का है या बाहर का तो आइए चलते हैं नबी आलाम की बारगाह बारगा में शरीफ का नजराना पेश कर लीजिए सलात वाली सबसे पहले आपके पास कोई साहिल आता है तो आपने साहिल का नाम और उसकी माँ का नाम लिख लेना है उसके बाद आपने साहिल और साहिल की वालदा के नाम के आदाद जमा कर लेने हैं मैंने आदाद निकाल कर यहाँ पर जमा कर लिए आदाद हमें हासिल हुए एक सौ एक उसके बाद जिस दिन सवाल कर रहा है उस दिन के आदाद निकालेंगे इतवार को माजिद ने सवाल किया तो हमने इधर इतवार लिखा और उसके आदाद आदाद निकाल कर जमा कर लिए इतवार के आदाद 608 हैं उसके बाद सात यानी साइल किस सात में सवाल कर रहा है आपने उस सात को कोड कर लेना है जैसे कि साहिल आया एतवार वाले दिन और साथ थी शम्स की शम्स के हमने 400 सौ निकाले तो अगर किसी को साथ का मालूम नहीं है तो डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे देता हूं अपनी वीडियो का साथ किस तरह निकाली जा सकती है तो आप उस लिंक के ज़रिए आप सीख सकेंगे के साथ किस तरह से निकाली जा सकती है मैंने बहुत ही सहल आसान तरीके से समझाया है उसके बाद सवाल क्या था साइल का सवाल क्या था वो भी आपने तहरीर कर लेना है और उसके आधार निकाल कर जमा कर लेने हैं साइल आया सवाल किया कि चोर मर्द है या औरत तमाम जुमले के आपने आधार निकाल लेने हैं और यहाँ तहरीर कर लेने हैं उसके बाद आपने इन तमाम को जमा कर लेना है यानी माजिद इनमें माजिदा के आदात एतवार के आदात शम्स के आदात चोर मर्द है या औरत इसके आदाद आपने यहाँ पर लिख लेने और जमा कर लेने हैं। जमा करने के बाद हमारे पास हासिल आदाद हुए अब अगला मरहला ये है कि हासिल आदाद चौसठ को नो से तक़सीम किया जाएगा जब तक़सीम किया तो बाकी बचे पांच आप कैलकुलेटर से तकसीम कर सकते हैं अदद जुफ्त दो चार छ आठ बचे तो चोर औरत है अगर अदद ताक एक तीन पाँच सात नौ बचे तो चोर मर्द है तो पता चला कि पांच बचे तो इसमें जो चोर है वो मर्द है अब हमने चोर की उम्र मालूम करनी है चोर की उम्र कितनी है तो सेम वही आप जायचा बनाएंगे जैसे कि पहले हमने बनाया साहिल साहिल का नाम लिखा जाएगा उसकी माँ का नाम लिखा जाएगा फिर उन आदाद को जमा किया जाएगा दिन क्या दिन जिस दिन जिस सवाल किया ने, उस दिन के आधार निकाल कर जमा कर दिए जाएंगे सात शम्स है उसके आधार निकाले जाएंगे सवाल सवाल चेंज हो जाएगा यहाँ पर पिछले पिछले साचे में हमने मालूम किया कि चोर मर्द है या औरत इस जायचे में हम मालूम करना चाह रहे हैं कि चोर की उम्र कितनी है तो इस जुमले के हम आदाद निकाल कर यहाँ जमा कर लेंगे जैसे कि आप देख रहे हैं फिर इन तमाम को हमने जमा कर लेना है यानी माजिद माजदा के आदाद को इतवार के आदाद को शम्स के आदाद को और चोर की उम्र कितनी है इनके आदाद को जब हमने इसको जमा किया तो हासिल आदाद इक्कीस सौ तिरपन हुए अब करना यह है हासिल आदाद इक्कीस को 9 से तकसीम किया जाएगा हासिल आदाद को 9 से तकसीम किया तो दो बचे 9 से तकसीम किया तो दो बचे अगर तकसीम करने के बाद एक दो तीन बचे तो चोरी करने वाले की उम्र कम है और वो बेरेश है अगर तकसीम करने के बाद चार पाँच छः बचे तो चोरी करने वाला नौजवान और ताकतवर है अगर तकसीम करने के बाद सात आठ नौ बचे तो चोर कोई बूढ़ा आदमी है यहाँ पर दो बच रहे हैं तो लिहाजा चोर जो है कोई कम उम्र वाला है और बेरेश है इसी तरह अगर आप ये मालूम करना चाहें कि चोर घर का है या बाहर का सेम वैसे ही आपने जायचा बना लेना यानी साहिल साहिल के नाम के आधार उसकी वालदा के नाम के आधार जमा कर लेने दिन के नाम के आदाद आपने जमा कर लेने हैं सात के नाम के आदाद आपने जमा कर लेने हैं ये पहले से मैंने बना के रखे हुए हैं और जमा भी मैंने कर दिए हैं अब सवाल यहाँ पर चेंज हो जाएगा चोर घर का है या बाहर का सेम जायचा वही रहेगा ऊपर मगर इधर सवाल के आदात आप जो है निकाल कर यहाँ पर जमा कर लेंगे चोर घर का या बाहर का इसके आदात सात सौ दस हैं अब इन तमाम को हमने जमा किया तो आदाद हासिल हुए अठारह सौ उन्नीस अब अगला मरहला ये है कि हासिल आदाद अठारह सौ उन्नीस को तीन से तकसीम किया जाएगा जब अठारह सौ उन्नीस को तीन से तकसीम किया तो बाकी बचा एक आप भी कैलकुलेट कर सकते हैं अगर एक बचे तो चोर घर का बंदा है अगर दो बचे तो चोर मोहल्ले का है अगर तीन बचे तो चोर बाहर दूर का है जवाब हासिल हुआ कि चोर घर का है क्योंकि एक बचा था तकसीम करने के बाद उम्मीद करता हूं कि मेरी वीडियो आपको बहुत ही आसानी के साथ समझ आ चुकी होगी अगर मेरी वीडियो आपको पसंद आई हो तो अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए लाइक करिए कमेंट करिए शेयर करिए। अलैहिस्सलाम, जिंदाबाद अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकू